मोटू eating paratha. मोटू पराठा टेस्टी है। खाओ ना, टेस्टी है पराठा। काफी सोच के बताया है मोटू ने। मोटू को पसंद आया पराठा। क्या चाहिए मोटू को? मेरा मोटू कितना अच्छा खाता है। सही तरह खाया करो पेटू खान। क्या तोड़ तोड़ के फेंके जा रहे हो तुम? कुछ खानी है तुमने? क्या लगाई? मियाँ मट्टू, चलो खत्म करो। इधर खाया करो। हर चीज को गलेरी ना समझा करो, तो उसका फेंक देना। चलो खत्म करो, सिर्फ खत्म। सारे खा गए तुम बीच अपने। तुमने कोई छोड़े हैं पेटू खान? म्याऊ। क्या है बिल्ली को?